गैस ऐसा माना जाता है कि लिक्विड नाइट्रोजन को बारिश के पानी के अंदर डाला जाए तो बारिश का पानी भाप बनकर उड़ जाता है, बोले तो बारिश का पानी गायब हो जाता है। अब इस बात में कितनी सच्चाई है, इस चीज को जानने के लिए मिस्टर इंडियन ने एक टेस्ट किया। अब मिस्टर इंडियन ने भी 55 लीटर लिक्विड नाइट्रोजन को पानी के अंदर डालना उचित समझा। इसके लिए मिस्टर इंडियन 55 लीटर लिक्विड नाइट्रोजन लेकर आ चुके थे एंड मिस्टर इंडियन ने ये लिक्विड नाइट्रोजन को 3 बकेट में खाली कर दिया, फिर एक साथ में फेंका। पर बारिश का पानी गायब तो नहीं हुआ, पर जो नज़ारा देखने में आया कि मानो बादल नीचे आ चुके हो, इतना औसम नज़ारा दिख रहा है जो आप पीछे देख सकते हो।